यदि आप इस चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर कहानी के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और कहानी जैसी भी लगे हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज के आधुनिक संसार में मनुष्य ने विज्ञान के दम पर कई चीजों का आविष्कार किया है, लेकिन मनुष्य अभी तक यह नहीं जान पाया है कि मृत्यु के बाद मनुष्य के साथ क्या होता है। लोगों की कहानियों की माने तो कई जगहों पर माना जाता है कि इंसान की मौत के बाद वह स्टार बन जाता है। गांव बदलती ही कहानियां भी बदल जाती है। अभी कुछ साल पहले की बात है, मैं अभी नहाकर ही लौटा था कि खबर आई कि गांव के पुराने कुएं में कुसुम गिर गई है। जैसे ही सभी को कुसुम की चिंता हुई, यह खबर आग की तरह गांव में फैल गई। लेकिन सबसे बड़ी चिंता कुसुम पेट से थी। जब मैं पुराने कुएं के पास पहुंचा तो देखा कि वहां पहले से ही भीड़ थी। कुसुम को तैरना नहीं आता था और उसकी मौत हो जाने के कारण गांव के ही एक व्यक्ति ने कुसुम की लाश निकालने कुएं में छलांग लगा दी और रस्सी से बांध दिया। कुसुम का खेत कुएं के बगल में था, इसीलिए वह इस कुएं पर आती जाती रहती थी। वह पहले भी कई बार इस कुएं से पानी भर चुकी थी, लेकिन इस बार उसकी किस्मत में कुछ और ही लिखा था। लोग कुसुम की लाश को ऊपर खींचने लगे। कुसुम का शव बाहर निकलते ही उसके परिजन फूट फूट कर रोने लगे। घर में नए मेहमान के आने की खुशी अब मातम में बदल गई थी। कुसुम का पति अवाक होकर कुसुम के चेहरे को देख रहा था। न तो वह रो रहा था और न ही उसकी आंखों से आंसू निकल रहे थे। इसलिए वह बिना पल के झपकाए बस कुसुम को देख रहा था। कुसुम बहुत दुबली पतली थी, लेकिन पानी में ज्यादा देर रहने के कारण उसका शरीर सूज गया था। यह मंजर मैंने पहली बार देखा था। हालांकि मुझे डरना चाहिए था, लेकिन मैं डरा नहीं था। लेकिन हाँ, एक अलग सी बेचैनी जरूर थी। मौके पर पहुंची पुलिस ने ग्रामीणों के बयान लिए और अंतिम संस्कार करने दिया। कुसुम का पुराने कुएं वाले खेत में ही अंतिम संस्कार कर दिया गया। मृत्यु मनुष्य के हाथ में नहीं है। आत्मा कब शरीर छोड़ देती है कोई नहीं जानता। कहा जाता है कि अंतिम संस्कार करने के बाद व्यक्ति की आत्मा को शांति तो मिलती है, लेकिन आत्मा खुद शांति नहीं चाहती। उस रात मेरे मन में इस तरह के कई सवाल उठने लगे। मैंने कई बार करवट बदल ली, लेकिन नींद ही नहीं आ रही थी। लेकिन समय के साथ सब ठीक हो गया। उस हादसे को कई महीने बीत चुके थे। एक बार उस पुराने कुएं के खेत में एक मजदूर काम कर रहा था। तभी उसे एक महिला के रोने की आवाज सुनाई दी। वह कुएं के पास गया। उसने देखा कि कुएं के अंदर से आवाज आ रही थी। जैसे ही उसने कुएं के अंदर झांक के देखा तो अगले दिन वह मजदूर को तेज बुखार आया। वह बार बार कहता रहा, मेरे पास मत आना, मुझे छोड़ दो। उसी शाम मजदूर की मौत हो गई। अब गांव वालों में पुराने कुएं का डर फैल चुका था। कुसुम की आत्मा आज भी उस कुएं में है। गांव में बात शुरू हो जाती है। यह सब सुनकर मुझे कुछ समझ नहीं आया कि कुसुम के घर वाले भी कुएं के पास वाले खेत में अकेले जाने से डरने लगे थे। मेरे दादाजी को गुजरे अभी कुछ ही महीने हुए थे और उनका अंतिम संस्कार हमारे घर के पीछे ही हुआ था। फिर मैंने अपने दादाजी को कभी क्यों नहीं देखा। मैं कई बार उस पुराने कुएं पे जाने की सोचा, लेकिन डर के मारे मैंने कभी हिम्मत नहीं की। हालांकि हमारे घर तक पहुंचने का सबसे छोटा रास्ता उस कुएं से होकर गुजरता था, लेकिन इतना सब होने के बाद हम दूसरे रास्ते से आने जाने लगे थे। एक रात पिताजी बाजार से घर लौट रहे थे। आज उन्हें बहुत देर हो गई थी। बरसात के मौसम में रात का अंधेरा था और उसमें काले बादल छा गए थे। अचानक बादल जोर से गरजने लगे और बारिश होने लगी। पापा एक पेड़ के नीचे रुक गए और बारिश रुकने का इंतजार करने लगे। बारिश थमने के बजाय बढ़ती ही चली गई। उसके बाद उन्हें पुराने कुएं के पास का छोटा रास्ता याद आता है। मेरे पिताजी भूतों में विश्वास नहीं करते थे। पापा पुराने कुएं के रास्ते पर चलने लगे। चारों तरफ अंधेरा और तेज बारिश की आवाज।
पापा तेजी से चलने लगे थे। तभी पैरों के साथ पायल की आवाज आने लगी। जब पापा एक जगह रुके तो पायल की आवाज आना बंद हो गई। फिर वो अपने मन का वहम मानकर आगे बढ़ते हैं। वो जैसे ही आगे बढ़े वो पायल की आवाज फिर उसके पीछे पीछे बजने लगी, जैसे कोई औरत उनके पीछे पीछे चल रही हो। तभी पीछे से कोई गुजरता है। पीछे मुड़कर देखता है तो पीछे कोई नहीं होता, लेकिन जैसे ही आगे देखता है तो कुसुम की आत्मा दिखाई देती है। उसे देख उनकी आंखें फटी की फटी रह गई। वो डर के मारे पीछे जाने लगे और कीचड़ में फंसकर नीचे गिर पड़े। कुसुम की आत्मा धीरे धीरे पापा के पास आने लगती है और भयानक चीख के साथ गायब हो जाती है। पापा इधर उधर देखते हैं पर आसपास कोई नहीं दिखा। फिर वहां से उठे और सीधा घर को भाग आए। हमारी और भी डरावनी कहानियाँ सुनने के लिए स्क्रीन पे जो वीडियो दिख रहा है उसे क्लिक कीजिए